यह चैनल केवल मनोरंजन के लिए है। हम किसी भी तरह के अंधविश्वास को बढ़ावा नहीं देते। आप देख रहे हैं गौरव हॉरर स्टोरी गौरव के साथ। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दे और साथ ही बेल आइकन को भी जरूर दबाएं ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिल जाए। तो चलिए बढ़ते हैं आज की कहानी की ओर। प्रशांत अपने दोस्त के साथ उसके गांव आया हुआ था। उस शाम दोनों खाना खा रहे थे कि उन्होंने मुझसे पूछा, यार अजय, तुम तो कह रहे थे कि तुम्हारे गांव में दूर दूर तक कोई अस्पताल नहीं है, फिर जो रास्ते में अस्पताल था वे कहाँ से आया? इस पर अजय जवाब देते हुए कहता है कि वह अस्पताल था 5 साल पहले बना हुआ था, मगर अस्पताल कुछ ही महीनों में बंद हो गया। प्रशांत पूछता है, आखिर इतना बड़ा अस्पताल कुछ ही महीनों में कैसे बंद हो गया? बंद ही करना था तो खोला ही क्यों? इस पर अजय आगे बताते हुए कहता है, दरअसल जिस ज़मीन पर वह अस्पताल था वह ज़मीन हॉन्टेड थी। उस दौरान उस अस्पताल में जितने भी मरीजों का इलाज करवाया सभी के सभी मर गए। जिस पर प्रशांत हंसते हुए बोलता है कि यार, तुम भी पढ़े लिखे होने के बावजूद तुम भी भूत प्रेतों की बातों पर विश्वास करते हो, मुझे यकीन नहीं होता। अजय गंभीरता से बोलता है, देखो यार, बातें मेरे और तेरे लिए एक हो सकती है, मगर इन गांव वालों ने जो सब होते हुए देखा है। अजय को विश्वास नहीं हो रहा था कि वह अस्पताल वाकई हॉन्टेड है और ऊपर से वर्षों से बंद पड़ा हुआ है, क्योंकि अस्पताल बहुत ही अच्छी हालात में था, क्योंकि उसके आसपास बहुत सी अच्छी साफ सफाई की हुई थी, जैसे कि एक अस्पताल की होनी चाहिए। आखिरकार दोनों की बहस समाप्त हुई और दोनों रात का खाना खाकर सोने के लिए चले गए। जब काफ़ी रात हुई तो अजय को एक अजीब सी गंध आने लगी, जैसे किसी अस्पताल से आती है। गंध इतनी तेज थी कि उनसे सोया भी नहीं जा रहा था। जैसे लगा कि बाहर खुली हवा में इस गंध से छुटकारा मिल जाएगा। यह जल्दी से बाहर सोने चला जाता है। थोड़ी ही देर में उसे चीखने चिल्लाने की आवाज़ आने लगती है, जबकि वहाँ आसपास कोई नहीं था। ध्यान देने पर उन्हें को ऐसा लग रहा था कि वह आवाज़ गांव के अस्पताल की ओर से आ रही थी। आखिर कौन इतनी रात को चीख रहा है, ये पता लगाने के लिए उन्हें अकेले ही उस आवाज़ की ओर निकल पड़ा। उधर चलते चलते अस्पताल पहुंच जाता है, जहां पर वे देखता है कि बहुत से लोग और कुछ डॉक्टर भी। उन्हें ये सब देखकर उसे ऐसा लगता है कि हॉस्पिटल की भूतिया कहानी सुनकर उसे सिर्फ डराना चाहता था। इतने में ही उस अस्पताल में अफरा तफरी मच गई। वहाँ लोग जो अस्पताल में थे एक के बाद एक अजीब ढंग से मरने लगे और देखते ही देखते वहाँ चारों तरफ खून ही खून फैल जाता है। यह सब देखकर अजय बहुत डर जाता है। इतना सारा खून देखकर उसे उल्टी भी आने लगी कि तभी वहाँ गांव की ओर भागता है कि अजय झूठ नहीं बल्कि सच बोल रहा था और प्रशांत दिन शहर वापस लौट आता है। दोस्तों, अक्सर हम किसी घटनाएं पहली नज़र में गलत लगती है, भले ही हम ऐसी बातों को माने या ना माने, मगर इन बातों का सम्मान जरूर करना चाहिए ताकि जाने अनजाने में हम मुसीबत में ना पड़ जाए। तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। मैं गौरव फिर मिलता हूँ आपको एक नई वीडियो के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखना। बाय, टेक केयर।